वीडियो एडिटिंग करते वक्त आपको साउंड इफेक्ट्स की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, जो कि आपकी वीडियो में जान डाल देते हैं। अब ये साउंड इफेक्ट फ्री में कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ये परेशानी है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो ऐसी वेबसाइट्स के बारे में बताऊंगा जहां से आप ये साउंड इफेक्ट्स फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को सेव कर ले ताकि बाद में ढूंढने में मुश्किल ना हो। सबसे पहले आपने आ जाना है mixkit.co। इसके ऊपर से आपने साउंड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना है और जिस किस्म का आपको साउंड इफेक्ट चाहिए वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा नंबर पे है हमारे पास pixabay.com। इस वेबसाइट के ऊपर आगे आपने साउंड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करके जैसा चाहिए यहाँ से आप ये डाउनलोड कर सकते हैं और ये बिल्कुल फ्री है। ऐसी मजीद वीडियोस के लिए मुझे फॉलो कर ले। थैंक यू।